गाइस साकेत मेट्रो स्टेशन पे अभी खड़े हैं, ठीक है। आया था इस अपने दोस्त से मिलने, ये सौरभ। मज़ा आ रहा है यहाँ पे। साकेत मेट्रो स्टेशन देखिए, मेरे पीछे है साकेत मेट्रो स्टेशन और बढ़िया सा माहौल है, ठीक है। आज हम आए हैं साकेत मेट्रो स्टेशन के गेट नंबर 2 पे, ठीक है। बहुत ही अच्छी जगह है ये, बहुत ही अच्छी जगह है और क्राउड भी बड़ा अच्छा है। मैं यही यहाँ तक कहना चाहूँगा, पेरिस से अच्छी जगह यही है। हाँ, पेरिस से तो अच्छी जगह यही है, पर साकेत मेट्रो स्टेशन का गेट नंबर 2, इसके पास ही है, इसके पास ही है सेवन सेंस गार्डन, तो वो कपल के लिए बहुत ही अच्छा है। लेकिन हम तो सिंगल हैं, तो हम सिंगल है, तो ढूंढ भी हम आ गए। मेरा यूट्यूब चैनल है भाई, चलो आओ मॉल। We are the decent boy. आज हमारे साथ एक ऑटो ड्राइवर है, विकास सर। नाम बताओ भैया, नाम। अरे नाम है विकास जी है, ठीक है। तो इनके साथ हम जा रहे हैं साकेत से सेलेक्ट सिटी मॉल, ठीक है। भूत भी हमारे अंधेरा कायम रहे। तो ये ब्लॉग मैं बना रहा हूँ आपके इंफॉर्मेशन के लिए कि जब भी कोई सेलेक्ट सिटी मॉल जाए साकेत से तो प्लीज़ 40 रुपए दीजिएगा, 80 रुपए मत दीजिएगा। 40 रुपए दीजिएगा, 80 रुपए नहीं दीजिएगा, भैया क्योंकि ये पैसे बहुत भैया ने हमें मेहनत अपनी से बातों आते में हैं। फंसा लिया है। पैसा तो मिलेगी भैया ने बोला था लड़की से केजरीवाल। जाएंगे। ऑटो नंबर तो बहुत दिखा दो। तो आज हमें बहुत ही दुख लग रहा है कि अपने ही देश में एक आदमी हमें वो कर रहा है, लूट रहा है। भैया की मुझे बहुत ड्राइविंग बहुत अच्छी है, काफ़ी अच्छे से चला रहे हैं, लेकिन पैसे ज्यादा है। ज़्यादा एक्सप्रेस सर्विस के एक्स्ट्रा चार्ज लिए जा रहे हैं हमसे। लोग आजकल यार, ये देखो हमने गाड़ी को भी पीछे छोड़ दिया है। फरारी पीछे गई है। सारे हमारा मन कर रहा है उस ऑटो में घुस जाए। देखिए ऑटो के नज़ारे, देखिए ऑटो के नज़ारे, और बताइए कैसा लग रहा है। तो हमें तो बड़ा दुख हुआ कि विकास सर की ऑटो में बैठ के, और ये वाइट वाला ऑटो रेस लगा रहा है। सही क्या? तो दोस्तों जब भी सेलेक्ट सिटी मॉल आए तो कृपया करें कि पैदल तो हम कुछ ही देर में पहुंचने वाले हैं सेलेक्ट सिटी मॉल। ये देखिए, मैं तो ऑटो से दिखा देता हूँ आपको। ऑटो से हम जा रहे हैं सेलेक्ट सिटी मॉल। मैं खरीद लूंगा। ये देखिए ये वाला हमारा घर है। बहुत ही मजा आ रहा है, आनंद आ रहा है ऑटो में, विकास जी की ऑटो में। अभी हम पहुंचने वाले हैं, एक रेड लाइट क्रॉस करके हम सेलेक्ट सिटी मॉल आइएगा, विकास जी की ऑटो में जरूर आएंगे, लेकिन 40 रुपए से ज्यादा मत दीजिएगा। पास ऑटो नंबर ये रहा। अभी हम रेड लाइट पे मतलब तो मैं थोड़ा ये नहीं लगता है, दिल्ली का मॉल बड़ा खतरनाक है, कोई फोन छीन के ना भाग जाए, तो संभल के ब्लॉग बनाना पड़ता है। अपनी जान पे खेल के हम यहाँ पे व्लॉग बना रहे हैं। कृपया सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। नहीं लाइक करो चाहे ना करो, कुछ मत करो, पर हाँ शेयर जरूर करो। आ चुके हैं सेलेक्ट सिटी मॉल की तरफ, ठीक है। बहुत ही बढ़िया लग रहा है। मैं लास्ट टाइम आया था 2015 में। लास्ट टाइम आया था 2015 में। मेरे साथ थे मेरा एक भाई था साहिल, और मेरे 2 दोस्त थे कृष्णा और मोनू। इस बार मेरे साथ है मेरा दोस्त सौरभ और मेरा भाई साहिल, जो ये M30 फ़ोन स्पॉन्सर करा है। उसने मुझे बोला है कि तेरे अगर सब्सक्राइबर 50 हो जाएंगे, 50 से 100 हो जाएंगे तो वो मुझे एक लैपटॉप खरीद कर देगा। तो दोस्त
फ्रेंड्स आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और 10 मुझे लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मर्सिडीज। और 10 लाख सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो ये मुझे मर्सिडीज देगा, प्रॉमिस किया है। तो गाइस देख लीजिए साकेत सिटी मॉल के पास कैसा नज़ारा है। ओ यहाँ तो नज़ारा ही चेंज हो गया है। ये देखिए। ऐसा लग रहा है हम चांदनी चौक से सिंगापुर में आ गए हैं। ये देखो कोर्ट ऑफ स्पेशल एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट का भी कोर्ट है। देखिए दोस्तों हम आ चुके हैं। भैया हमें शॉर्टकट से ले जाते हुए अंदर के रास्ते से, जो कि हमें नहीं मालूम पड़ता। हाँ विकास जी का ऑटो है, ठीक है। तो सबसे निवेदन है कि सब आए। तो हम ऑटो से उतरने वाले हैं गाइस। अभी हम पहुंचने वाले मॉल की एंट्री देखिए, डीएलएफ मॉल के, ये देखिए मॉल की एंट्री। और ये देखिए सेलेक्ट सिटी मॉल पे हम आ चुके हैं। ये देखिए हम इतने एक्साइटेड मॉल में एक्साइटेड मॉल है। ये पार्किंग लॉट है। जन्नत में कदम रखने। ओहो ये सीढ़ियाँ, ओहो यहाँ तो माथा टेकेंगे हम। देखिए दोस्तों संभाल के वो करना पड़ रहा है। अंदर हमें बहुत ज्यादा परियां मिलने वाली है। ये सब मत बोलो। ओह भारी 2 परियां मिल गई हैं। तो हम ये देखिए अब हम इनसे अपना पैर रख रहे हैं, हमारा पैर रख रहे हैं। ये देखिए दूसरा कदम रख दिया हमने। तो अभी हम आ गए हैं, ठीक है, सेलेक्ट सिटी मॉल। वो उनकी परी आ रही थी। हम सेलेक्ट सिटी मॉल की तरफ जा रहे हैं। साथ में मेरा भाई है साहिल, बहुत मोटिवेट करता है, ठीक है। और उसका फ्रेंड भी है उधर। तो चल रहे हैं अभी, ठीक है, मॉल की तरफ। मॉल की एंट्री किधर से? मॉल की एंट्री इधर से है। वुमेन सो गाइस सिक्योरिटी चेकअप कर लिया है अभी। आ गए हम सेलेक्ट सिटी मॉल, ठीक है। तो कुछ दिखाते हैं आपको शोरूम वगैरह, यहाँ पे क्या क्या मतलब है, और साथ में ये भी दिखाते हैं क्या क्या आपको मिलेगा, ठीक है। आर्टिफिशियल्स वगैरह। और भाई आप कितनी बार आए? 25 संभल के थोड़ा संभल के। मॉडर्न बाजार, अमीरों का बिग बाजार, मॉडर्न बाजार, अमीरों का बिग बाजार। देखिए पीछे है मॉडर्न बाजार। और चिप्स वगैरह लेना है तो अभी हम जा रहे हैं मॉडर्न बाजार में। देखते हैं यहाँ पे क्या क्या अवेलेबल है, ठीक है। इसको यहाँ रखवा देंगे। तो अभी हम अपना बैग रखते हैं, फिर सब कैरी ऑन ब्रो। कैरी। ओके थैंक यू। तो मॉडर्न बाजार में आ चुके हैं हम। देखते क्या क्या मिलता है यहाँ पे। तो अभी हम देख रहे हैं दिवाली की रौनक अभी भी है यहाँ पे, और भैया दूज की शॉपिंग वगैरह चल रही है यहाँ पे, ठीक है। हम और मेरे फ्रेंड सारे चल रहे हैं। Where are we now? भैया मॉडर्न बाजार। बास्केट लेना है? बास्केट बास्केट छोड़ रहे हैं। बास्केट ले लेना। तो ये आया कुछ शॉपिंग करेगा भैया दूज के लिए। ये ले रहा की बात। तो चलते हैं। आशीष भी है। आशीष कुछ बताइए। आशीष जी क्या होता है? बताइए कैसे अभी कल भैया दूज है तो आपने शॉपिंग कर मेहरा जी हमारे साथ है। मैंने सारी शॉपिंग लखनऊ में कर ली। अच्छा लखनऊ में ही कर लिया। तुम्हें टाइम मिला शॉपिंग भाई? हाँ ये हमारे साथ एक भैया भी है। क्या नाम है भैया?
अच्छा, तो आप लोगों की तो छुट्टी तो नहीं होती होगी? नहीं कोई भी त्योहार हो तो छुट्टी तो नहीं मिलती होगी? अच्छा, मिलती है। ये है लेकिन अपना एक्स्ट्रा अच्छा अच्छा, एक्स्ट्रा कर रहा है। चलो बढ़िया है, चलो बढ़िया है। चलो ठीक है। तो अभी हमने देखा एक, हाँ ये